आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके आईको फ़ोन में रिंगटोन का साउंड नहीं आ रहा है, रिंगटोन नहीं बज रहा है, तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो इसके लिए आईको फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग में नीचे आइए, साउंड एंड वाइब्रेशन आएगा, इस पर क्लिक करिए। अब ये मीडिया वॉल्यूम आएगा, रिंग वॉल्यूम आएगा, ये आपके फ़ोन में म्यूट है तो इसे आगे करके फुल करिए। अब ये रिंगटोन वॉल्यूम फुल होने के बाद नीचे आइए। नीचे आएंगे तो अब ये सिम 1 फ़ोन रिंगटोन आएगा, तो ये फ़ोन रिंगटोन पे क्लिक करिए। अगर आपके फ़ोन में नो रिंगटोन सेट है तो इनमें से कोई एक रिंगटोन सेट करिए। तो रिंगटोन पे क्लिक करिए और आपके फ़ोन में रिंगटोन सेट हो गया है। तो ये रिंगटोन सेट होने के बाद बैक आइए। सेम नीचे सिम 2 फ़ोन रिंगटोन पे क्लिक करिए, इनमें से कोई रिंगटोन सेलेक्ट करिए, बैक आइए। अब यहाँ पे आएगा ये DND डू नॉट डिस्टर्ब मोड, इस पे क्लिक करिए। DND मोड ऑन है तो ये बंद करिए। तो अब ये सेटिंग्स अप्लाई होने के बाद बैक आइए, फ़ोन को रीबूट करिए और अब चेक करिए आईको फ़ोन में रिंगटोन का साउंड आ रहा है। तो अगर ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।